Hello everyone. In 11th science biology, we have started the chapter number 6, that is in biomolecule 1. So in 11th standard we have two chapter of an biomolecule, that is chapter number 6 biomolecule 1, chapter number 7 that is biomolecule 2. In case of an biomolecule 1, we are studying mainly two types of an macromolecules, that is carbohydrate as well as lipid. So we have started the polymer, or we can say and carbohydrate. So carbohydrate is generally divided into three types on the basis of their units, that is an monosaccharide, oligosaccharide and polysaccharide. Monosaccharide, the sugar which is having only one unit, which is made up of only one entity, it is known as a monosaccharide. Oligosaccharide, if less than 10 or we can say 2, 3 or 4 units are combined with each other and forming disaccharide, trisaccharide, tetrasaccharide, pentasaccharide. So these are considered as an oligosaccharides. Last one, that is a polysaccharide. So polysaccharide is made up of more than 10 units of an monosaccharides. So this kind of sugars are known as an polysaccharides. So in previous lecture we have studied about an inorganic material, that is in water as well as minerals. Also we have studied about an carbohydrate, that is monosaccharides. Okay, so you know that the monosaccharide is having only one unit, okay, one sugar. So example of monosaccharide, that is and glucose, fructose, galactose, okay. So these are the certain example of an monosaccharides. So generally we know that the monosaccharides are sweet in taste as well as soluble in water, as well as it can pass through a plasma membrane, okay. So what is the property of a disaccharide generally? Disaccharide is a sugar which is made up of two monosaccharides unit. Okay? So यहाँ पर ये जो disaccharide है, नाम से ही पता चलता है ना, di. Mono यानी कि एक, di यानी कि दो, tri यानी कि तीन, tetra यानी कि चार. तो यहाँ पर saccharides यानी कि sugars. तो यहाँ पर कितने शुगर्स है? दो शुगर्स है, वो दो मोनोसेकेराइड है, वो कंबाइन होकर के जो शुगर बनाता है, विच इज नोन एज एन डाइसेकेराइड्स. ओके, सो द जनरल फॉर्मूला ऑफ एन डाइसेकेराइड, दैट इज सी एन एच टू ओ एन माइनस वन. ओके, यहाँ पर एम नहीं है, एन माइनस वन. सो दिस इज एन जनरल स्ट्रक्चर, जनरल फॉर्मूला ऑफ एन डाइसेकेराइड. So generally, which monosaccharides are participating in the formation of an disaccharides? So mostly, the hexose sugar is participating in the formation of an disaccharide. Okay? So in monosaccharide, we have studied about and some kinds of an sugars, that is, and triose, okay? Then tetrose, pentose, hexose. Triose, which is made up of 3 carbon. Tetrose, made up of 4 carbons. Pentose, which is made up of 5 carbons, and hexose, which is made up of 6 carbons. Okay, so generally, which we can say monosaccharide is responsible for the formation of disaccharide, that is an hexose sugar. Okay, and the example of hexose sugar, glucose, galactose as well as fructose. Okay, we have studied that. Now the characteristic of disaccharide, that is as monosaccharide, the disaccharide is also sweet in taste as well as soluble in water. Okay, but it cannot pass through a plasma membrane. Monosaccharide can pass through a plasma membrane because it is having very smallest structure, but here the disaccharide cannot pass through a plasma membrane because it is having somewhat bigger structure as compared to a monosaccharides. Okay, now we'll study how this disaccharide will form. The example of disaccharides are maltose, lactose and sucrose. Okay,
So first one, how the maltose will form? Generally maltose is made up of a 2 glucose unit. Okay, so we will draw a structure of glucose. Okay, so you can see here, so these are indicating in, this is a cyclic structure of glucose. हमने जब मोनोसेकेराइड पढ़े थे तब हमने जो पढ़ा था वो कौन सा स्ट्रक्चर था, लीनियर स्ट्रक्चर था, चेन स्ट्रक्चर ऑफ ग्लूकोज था. एंड दिस इज अ, वी कैन से साइक्लिक स्ट्रक्चर ऑफ एन ग्लूकोज. ओके, एंड दिस टाइप ऑफ एन रिंग, 6 कार्बन रिंग इज नोन एज एन पाइरेनोज रिंग. अंडरस्टूड? एंड दैट्स वाई दिस शुगर इज नोन एज ए ग्लूकोपाइरेनोज. ओके, इट इज नोन एज ए ग्लूकोपाइरेनोज बिकॉज इट टेक्स एन रिंग स्ट्रक्चर. ग्लूकोज टुक्स एन रिंग स्ट्रक्चर एंड दैट्स वाई दिस रिंग स्ट्रक्चर इज नोन एज एन पाइरेनोज रिंग बिकॉज इट इज 6 कार्बन रिंग. नाउ दिस इज एन 1 कार्बन, 2nd कार्बन, 3rd कार्बन, 4th कार्बन, 5th एंड 6th. So we know that the glucose is an hexo sugar which is having an 6 carbon. So you can see here, these are the 6 carbons. Okay, now two types of an cyclic hexose can be found, that is alpha as well as beta sugar. What is alpha sugar? Okay, alpha at an first carbon the hydrogen and OH and OH position is differ. Okay, so this, suppose here it is an another glucose molecule, we can say. Okay, तो ये भी क्या है, ग्लूकोज का ही स्ट्रक्चर है और ये भी क्या है, ग्लूकोज ही है. ग्लूकोज भी बोल सकते हैं, ग्लूकोपाइरेनोज भी बोल सकते हैं बिकॉज ग्लूकोज इज इन द रिंग फॉर्म, पाइरेनोज रिंग फॉर्म. ओके, सो दिस इज अ ग्लूकोपाइरेनोज, दिस इज ऑल्सो एन ग्लूकोपाइरेनोज. बट यू कैन सी एट अ फर्स्ट कार्बन, सो हियर एट अ फर्स्ट कार्बन द पोजिशन ऑफ एच एंड ओ एच इज डिफरेंट. Okay, position of H and OH is different. So here, if OH is at an upward side and OH is at a lower side, then this one is known as an alpha D glucopyranose. Okay, and if the OH is on the upside and H is on the downside, then it is known as a beta D glucopyranose. Okay, that you should remember. कि पहला जो कार्बन है वहाँ पर हाइड्रोजन एंड जो हाइड्रोक्सिल आयन है वो दोनों की पोजीशन अगर चेंज हो जाती है तो हमारा जो शुगर है उसका रोटेशन चेंज हो जाएगा, दैट इज एन अल्फा एज वेल एज बीटा. ओके, नाउ हाउ दिस माल्टोज विल फॉर्म, हाउ द माल्टोज विल फॉर्म. सो हियर इन केस ऑफ एन माल्टोन बोस the glucose molecules we can say are an alpha D glucose. Okay, alpha D glucopyranose. So this is also 1, 2, 3, 4, 5, and 6 carbon. So both are alpha D glucopyranose. So here what happens, at the first carbon of an 1 alpha D glucopyranose and 4th carbon of an 2nd alpha D glucopyranose will forms a bond. उसके बीच में क्या बन जाएगा, बॉन्ड फॉर्म हो जाएगा. तो यहाँ से क्या फॉर्म होगा, ये दोनों के बीच में बॉन्ड फॉर्मेशन होगा. सो इट विल मेक्स एन स्ट्रक्चर विच इज नोन एज एन माल्टोज.
ओके, सो यू कैन सी हियर, ये जो दोनों OH मॉलिक्यूल है उसमें से क्या होगा कि वाटर मॉलिक्यूल है वो रिमूव हो जाएगा. ओके, यहाँ पर H2O है वो रिमूव हो जाएगा. वी कैन से H2O रिमूव हो जाएगा, यानी कि दो हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन है वो रिमूव हो जाएगा. ये एक हाइड्रोजन, दूसरा हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन है वो रिमूव हो जाएगा. बचेगा इसमें से एक ही ऑक्सीजन. यू कैन सी हियर, यहाँ पर एक ऑक्सीजन है वो बीच में बॉन्ड फॉर्म हो रहा है वहाँ पर एज इट इज़ है. सिर्फ H2O ही फॉर्म रिलीज हुआ है और इसके बीच में क्या बन जाता है, बॉन्ड फॉर्म हो जाता है. एंड दिस बॉन्ड इज नोन एज एन ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड. ये जो बॉन्ड है इसको क्या बोलेंगे, ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड. ओके, एंड दिस शुगर इज नोन एज इन माल्टोज शुगर. हियर दिस शुगर इज नोन एज इन माल्टोज शुगर. ओके, अल्फा डी ग्लूकोपाइरेनोज कंबाइन्स विथ एन अनदर अल्फा डी ग्लूकोपाइरेनोज, यानी कि दो ग्लूकोज मॉलिक्यूल्स है कंबाइन होते हैं बाय रिमूवल ऑफ एन H2O एंड फॉर्मिंग द बॉन्ड बिटवीन द फर्स्ट एंड फोर्थ कार्बन ऑफ एन बोथ द ग्लूकोज मॉलिक्यूल एंड दिस बॉन्ड इज नोन एज एन ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड. सो दिस इज एन माल्टोज शुगर. अब माल्टोज शुगर है वो जनरली हमें देखने को कहाँ पर मिलता है, जनरली ये जो ग्रेन्स होते हैं जो हम खाते हैं वो जो ग्रेन्स है उसमें बहुत ज़्यादा क्वांटिटी नहीं होती है, लेकिन सम अमाउंट ऑफ माल्टोज कैन बी फाउंड. एंड जनरली जब स्टार्च इज अ काइंड ऑफ एन पॉलीसेकेराइड. ओके, तो जब स्टार्च का डाइजेशन होता है, जब स्टार्च है वो टूटता है, तो उसमें से जनरली क्या बनता है, माल्टोज है वो बनता है. ओके, सो जनरली माल्टोज हमें कहाँ पर देखने को मिलता है, ये हम जो सिरप पीते हैं, कफ सिरप ये सब पीते हैं, उसमें जनरली क्या होता है, माल्टोज होता है. इट इज़ एन डाइसेकेराइड. ओके, बिकॉज इट इज़ मेड अप ऑफ एन टू मोनोसेकेराइड. हियर द मोनोसेकेराइड इज बोथ द ग्लूकोज मॉलिक्यूल्स. ओके, सो दिस इज एन वन एग्जाम्पल ऑफ एन डाइसेकेराइड, दैट इज एन माल्टोज. अनदर एग्जाम्पल ऑफ डाइसेकेराइड दैट इज लैक्टोज. सो हाउ दिस लैक्टोज विल फॉर्म, सो अगर आपको जानना है कि ये अल्फा शुगर है या बीटा शुगर है, तो ऑब्वियसली कहाँ पर हमें देखना है कि फर्स्ट कार्बन पर देखना है. सो यू कैन सी हियर दिस इज एन फर्स्ट कार्बन. यहाँ पर OH ऊपर है, H है वो नीचे है, तो ऑब्वियसली ये जो शुगर है वो कौन सी है, बीटा डी. और दूसरा ग्लूकोज है या गैलेक्टोज है, बिकॉज ग्लूकोज एंड गैलेक्टोज बोथ आर हैविंग एन पाइरेनोज रिंग. Okay, so we know that the glucose and galactose is having difference at a fourth carbon. चौथा जो कार्बन है वहाँ पर ग्लूकोज और गैलेक्टोज में क्या होगा, डिफरेंस होगा. तो यहाँ पर देखिए ये जो चौथा कार्बन है, जनरली ये ग्लूकोज में क्या होता है, चौथे कार्बन पर हाइड्रोजन ऊपर होता है, OH है वो नीचे होता है. लेकिन यहाँ पर क्या है, OH है वो ऊपर है और H है वो नीचे है. हमने जब मोनोसेकेराइड पढ़ा था तभी हमने देखा था कि चौथा जो कार्बन है वहाँ पर एच एंड ओ एच की पोजीशन ग्लूकोज में एंड गैलेक्टोज में क्या है, डिफरेंट है, चेंज है, अपोजिट है. यहाँ पर देखिए, सो दिस इज एन गैलेक्टोज, बीटा डी गैलेक्टोज, गैलेक्टोज और वी कैन से गैलेक्टो पायरेनोज भी बोल सकते हैं. एंड दिस इज ऑल्सो बीटा बिकॉज ओ एच इज अपर, सो दिस वन इज बीटा डी ग्लूकोज. दोनों बीटा है यानी कि दोनों फर्स्ट कार्बन पर पोजीशन सेम है. यहाँ पर सिर्फ डिफरेंस क्या है, चौथा कार्बन.
फोर्थ कार्बन पर एच एन ओ एच है, उसकी जो पोजीशन है वो अपोजिट है इन केस ऑफ एन ग्लूकोज एज वेल एज गैलेक्टोज. ओके, सो फर्स्ट शुगर दैट इज ग्लूकोज एंड सेकेंड शुगर दैट इज एन गैलेक्टोज, उसके बीच में जब ये दोनों जब कंबाइन हो जाएंगे बाय रिमूवल ऑफ एन एच टू ओ मॉलिक्यूल. ओके, ऑब्वियसली यहाँ पर भी क्या होगा, दोनों के बीच में बॉन्ड फॉर्मेशन होगा. तो यहाँ पर जो बॉन्ड फॉर्मेशन होता है, ये दोनों जो ओ एच ग्रुप है उसमें से एच टू ओ है वो रिमूव हो जाएगा. सो यू कैन सी दिस विल रिलीज एच टू ओ, एच टू ओ है वो रिलीज हो जाएगा और जो शुगर बना देगा विच इज नोन एज इन गैलेक्टोज. Okay, so here the bond is formed and this bond is also known as a glycoside bond. Okay, and this sugar form, the sugar is known as a lactose sugar. Okay, so in this way the disaccharide is formed by combining two monosaccharide, removal of water molecule and formation of a bond. This bond is known as a glycosidic bond और ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज. जनरली यहाँ पर क्या होता है कि पहला कार्बन एंड चौथा कार्बन है एक मोनोसेकेराइड का फर्स्ट कार्बन, दूसरा जो मोनोसेकेराइड है उसका चौथा कार्बन, उसके बीच में बॉन्ड फॉर्मेशन होता है एंड दिस स्ट्रक्चर इज नोन एज ए लैक्टोज. सो जनरली लैक्टोज है वो देखने को कहाँ पर मिलता है, लैक्टोज इज अ शुगर जनरली फाउंड इन we can say milk and that's why this lactose is known as a milk sugar. Okay, जो हम milk पीते हैं, दूध होता है उसमें जो sugar होती है वो कौन सी sugar होती है, lactose. Okay, and that's why generally lactose is somewhat less sweeter. Okay, as compared to our other disaccharide. दूसरे जो disaccharide है उसके comparison में ये जो lactose sugar है वो थोड़ी सी कम sweet है, क्योंकि हम जब दूध पीते हैं तो पता है कि दूध ज़्यादा स्वीट नहीं होता है. ओके, हमें टेस्ट है उसका स्वीट नहीं लगता है. नेक्स्ट शुगर, नेक्स्ट डाइसेकेराइड दैट इज एन सुक्रोज. ओके, सो हाउ दिस सुक्रोज विल फॉर्म, सुक्रोज इज मेड अप ऑफ ग्लूकोज एज वेल एज फ्रुक्टोज. सुक्रोज है वो किससे बना होता है, ग्लूकोज एंड फ्रुक्टोज से बना होता है. यहाँ पर अल्फा डी ग्लूकोज होगा, और यहाँ पर एच सी एच टू ओ एच ओके, सो दिस काइंड ऑफ वी कैन से शुगर इज नोन एज एन फ्रुक्टोज. यहाँ पर देखिए जो ग्लूकोज और फ्रुक्टोज दोनों ही हेक्सोज शुगर है. ओके, लेकिन ग्लूकोज में क्या है, फंक्शनल ग्रुप एल्डिहाइड फंक्शनल ग्रुप है, और जो फ्रुक्टोज होता है उसका फंक्शनल ग्रुप होता है कीटोन. ओके, एंड दैट्स वाई ड्यूरिंग एन फॉर्मेशन ऑफ एन रिंग, जब रिंग स्ट्रक्चर बनाता है तो ग्लूकोज कौन सी रिंग बनाता है, पाइरेनोज रिंग बनाता है, और ये जो फ्रुक्टोज है वो कौन सी रिंग बनाएगा, फ्यूरेनोज रिंग बनाएगा. ओके, दैट्स व्हाई दिस फ्रुक्टोज इज आल्सो नोन एज इन फ्रुक्टो फ्यूरेनोज, बिकॉज फ्रुक्टोज इज इन द फ्यूरेनोज रिंग स्ट्रक्चर, दैट्स व्हाई इट इज नोन एज इन फ्रुक्टो फ्यूरेनोज स्ट्रक्चर. ओके, सो दिस वन इज इन ग्लूकोज. And this one is in fructose. यहाँ पर जो कार्बन नंबर होगा ये पहला होगा, ये दूसरा होगा, हाँ
then third, fourth, five and six. So in this way the carbon number is given. Okay. एक मिनट हाँ, दिस स्ट्रक्चर इज इन डिफरेंट OH CH2 OH, दिस टाइप ऑफ स्ट्रक्चर इज देयर. सो हियर इट इज फर्स्ट एंड दिस वन इज इन सेकेंड कार्बन. ओके, सो यू कैन सी हियर बोथ दिस ग्लूकोज एंड फ्रुक्टोज विल कंबाइन बाय फॉर्मिंग एन बॉन्ड. ये जो है इसके बीच में बॉन्ड फॉर्मेशन होगा, ऑब्वियसली क्या रिलीज होगा, H2 एंड O, और क्या बना देगा उसके बीच में बॉन्ड फॉर्म कर देगा. एंड दिस बॉन्ड इज नोन एज इन ओके. सो यहां पर देखिए इस तरह का बॉन्ड है वो फॉर्म होगा. ओके, सी एच टू ओ एच. ओके, सो दिस स्ट्रक्चर इज नोन एज एन सुक्रोज. ये स्ट्रक्चर कौन सा है, सुक्रोज बन गया. और ये जो बॉन्ड है विच इज नोन एज ग्लाइकोसाइडी बॉन्ड और ग्लाइकोसाइडी लिंकेज. ओके, सो दिस इज नोन एज एन ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड और ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज. यहाँ पर देखिए जब सुक्रोज फॉर्म होता है तो जो ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड फॉर्म होता है उसमें कौन से कार्बन से वो पार्टिसिपेट करते हैं, दोनों में पहला कार्बन ही पार्टिसिपेट करता था. ओके, लेकिन जब हमने पहले देखा था कि जब माल्टोज फॉर्म हो रहा था और लैक्टोज फॉर्म हो रहा था, दोनों में कौन से कार्बन के बीच में बॉन्ड फॉर्म हो रहा था, फर्स्ट कार्बन ऑफ एन वन ग्लूकोज एंड सेकेंड कार्बन ऑफ एन सेकेंड फोर्थ कार्बन ऑफ एन सेकेंड मोनोसेकेराइड्स. लेकिन यहाँ पर क्या होगा, फर्स्ट कार्बन ऑफ फर्स्ट मोनोसेकेराइड एंड फर्स्ट कार्बन ऑफ एन सेकेंड मोनोसेकेराइड. ओके, सो वन वन ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज इज फॉर्म्ड इन केस ऑफ एन माल्टोज एंड लैक्टोज. वन फोर ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज वॉज फॉर्म्ड. सो दिस इज अबाउट एन हाउ lysaccharide will forms by combining different monosaccharides. Okay, generally sucrose है वो कहाँ पर देखने को मिलता है, sucrose is generally found in the sugar cane. जो sugar cane होती है, गन्ना जो होता है उसके अंदर क्या होता है, mostly बहुत ही ज़्यादा sucrose होता है. तो obviously गन्ने में से जो जेगरी बनती है और we can say जो sugar हम घर पर खाते हैं उस चीनी जो होती है उसमें भी क्या होता है, सुक्रोज ही होता है. सो सुक्रोज है वो ज़्यादा स्वीट होता है एज कम्पेयर टू एन लैक्टोज एज वेल एज माल्टोज. ओके, नाउ सो दिस इज अ फॉर्मेशन ऑफ एन डाइसेकेराइड. नाउ हाउ दिस डाइसेकेराइड, नाउ हाइड्रोलाइसिस ऑफ एन डाइसेकेराइड वी कैन से. हाइड्रोलाइसिस यानी कि जब डाइसेकेराइड टूटेगा तो क्या फॉर्म होगा, ऑब्वियसली मोनोसेकेराइड्स है वो फॉर्म होंगे. तो यहाँ पर क्या होगा, वेन एवर दिस डाइसेकेराइड विल ब्रेक होगा यानी कि ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड है वो टूटेगा. ओके, तो टूटने के लिए ऑब्वियसली हमें या तो उसको कोई एसिडिक ट्रीटमेंट देनी पड़ेगी, माइल्ड एसिडिक ट्रीटमेंट देनी पड़ेगी, या तो कोई स्पेसिफिक एंजाइम है वो यूज़ करना पड़ेगा. ओके, तो अगर हमने माइल्ड एसिडिक ट्रीटमेंट दी तो ये जो सुक्रोज है या तो लैक्टोज है या तो माल्टोज है, इट विल ब्रेक्स दी ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज. ओके, एंड कंज्यूमिंग एंड वन मॉलिक्यूल ऑफ एन वाटर, क्योंकि जब यहाँ पर फॉर्म हो रहा था तो वाटर मॉलिक्यूल रिमूव हो रहा था, तो ऑब्वियसली यहाँ पर जब वो दो मोनोसेकेराइड इसमें से बनेंगे तो क्या चाहिए हमें, वाटर मॉलिक्यूल चाहिए. तो ऑब्वियसली वाटर मॉलिक्यूल है वो अंदर जा रहा है और क्या बना देगा, दो मोनोसेकेराइड है वो बना देगा. अंडरस्टूड. लाइकवाइज इन केस ऑफ एन लैक्टोज, यहाँ पर सुक्रोज है तो सुक्रोज को तोड़ने के लिए जो एंजाइम यूज़ होता है विच इज़ नोन एज एन सुक्रेज एंजाइम. लैक्टोज है उसको तोड़ने के लिए जो एंजाइम, उसका हाइड्रोलाइसिस अगर करना है तो उसके लिए हाइड्रोलाइसिस इसलिए बोलते हैं क्योंकि लाइसिस का मतलब होना है कि ब्रेकिंग डाउन. ओके, ब्रेक होना. और हाइड्रोलाइसिस बिकॉज हियर द ब्रेकिंग डाउन इज टेक्स प्लेस इन प्रेजेंस ऑफ एन वाटर मॉलिक्यूल्स and that's why it is known as an hydrolysis process. Okay, so if the hydrolysis of lactose is taking place to yahan par kaun sa enzyme use ho sakta hai, lactase. Aur maltase ka agar hydrolysis hota hai to kaun sa use hoga, maltase.
ओके. अगर एंजाइम यूज़ नहीं हो सक, अगर हम एंजाइम का यूज़ नहीं कर रहे हैं तो हम एसिडिक ट्रीटमेंट कोई अगर देते हैं, माइल्ड एसिडिक ट्रीटमेंट अगर देंगे तो भी ये माल्टोज, लैक्टोज एंड सुक्रोज है वो ब्रेक हो जाएंगे. ओके, सो दिस इज अबाउट एन डाइसैकेराइड. नेक्स्ट वन दैट इज एन ट्राइसैकेराइड. सो जनरली ट्राइसैकेराइड इज मेड अप ऑफ एन थ्री ग्लू, वी कैन से थ्री मोनोसैकेराइड्स. ओके, तीन मोनोसैकेराइड है उससे बना होगा. एंड द एग्जाम्पल ऑफ एन ट्राइसैकेराइड दैट इज एन टेट्राहेलोस, सॉरी ट्राइहेलोस. ओके, ट्राई है तो ऑब्वियसली ट्राइसैकेराइड है तो ट्राई ही होगा. सो ट्राइहेलोस इज एन एग्जाम्पल ऑफ एन ट्राइसैकेराइड. देन टेट्रासैकेराइड रेफिनोज इज एन एग्जाम्पल ऑफ एन टेट्रासैकेराइड विच इज मेड अप ऑफ एन फोर सब यूनिट ऑफ एन मोनोसैकेराइड. ओके, बस बट वी कैन से इम्पोर्टेंट वन दैट इज एन डाइसैकेराइड. आपको स्ट्रक्चर वगैरह कैसे फॉर्म होता है, कैसे हाइड्रोलाइसिस होता है, ये सब डाइसैकेराइड है, उसका ही आपको याद करने की ज़रूरत है. ट्राइसैकेराइड एंड टेट्रासैकेराइड आर जनरली वी कैन से इट इज़ रेयरली फाउंड इन द नेचर. ओके, सो दिस इज अबाउट एन डाइसैकेराइड ऑफ एन कार्बोहाइड्रेट. ओके, नेक्स्ट वन विल बी एन पॉलीसैकेराइड. थैंक यू.